ये बियर ट्रैप इतना ताकतवर होता है कि इंसान का पैर इसमें आ जाए तो हड्डियां चूर चूर हो जाएं। लेकिन सवाल ये है कि क्या ये भालू के पैर को भी वैसे ही तोड़ सकता है? दरअसल भालू की हड्डियां इंसानों से 4 से 5 गुना ज्यादा मजबूत होती हैं। इसलिए अगर ट्रैप में धार नहीं है तो ये बस उसके पैर को कसकर पकड़ सकता है, ना तो उसकी मोटी स्किन को चीर पाएगा और ना ही हड्डियों को तोड़ पाएगा। असल में ऐसे ट्रैप्स का असली इस्तेमाल जानवरों को नुकसान पहुंचाने के लिए नहीं, बल्कि उन्हें सुरक्षित पकड़ने के लिए किया जाता है। जैसे कि किसी बीमार भालू को इलाज के लिए पकड़ना या उसे एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट करने के लिए।